रुकना नहीं चाहता। मुझे जल्दी से किनारे पर जाना होगा। दलदल के गहरे पानी में बहुत बड़े खतरे मौजूद होते हैं। पायलट ने बताया था कि इस दलदल में कई एलिगेटर्स हैं, 20 लाख से ज्यादा, और जो सबसे बड़े आकार का एलिगेटर मिला था वो 19 फुट लंबा था, और इसीलिए मैं इस नदी से जितना जल्दी हो सके बाहर निकल रहा हूं। 2006 में कुछ ही दिनों के अंदर फ्लोरिडा में एलिगेटर्स ने 3 लोगों को मार दिया था। यहां मुझे चौकन्ना रहना होगा।